चले आइए आयुर्वेद की तरफ। बिना किसी साइड इफेक्ट के आपके परिवार को मिलेगी सर्दी खांसी जुकाम से पूरी सुरक्षा। हल्दी कफ सिरप, आयुर्वेदिक कफ सिरप, अल्डूसा तुलसी। सर्दी हो या हो खांसी, धूम्रपान करने से बना हुआ कफ हो या हो एलर्जिक कफ, अचूक और रामबाण औषधि। हल्दी कफ बंद नाक में अत्यंत गुणकारी। हल्दी कफ का सेवन कीजिए, आपको मिलेगी तुरंत राहत और पूरा आराम। हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ एंड कोल्ड सिरप फॉर रिलीफ फ्रॉम कफ एंड सोर थ्रोट। अधिक जानकारी के लिए संपर्क कीजिएगा रमा फार्मा। मोबाइल नंबर लिखिएगा 98 291 82 736 98291 82736। अब सर्दी खांसी कफ को कर दीजिए बाय बाय।